अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स ए टू जेड AC फैक्ट्री में स्वागत है आपका। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये जो है दूसरा का 1 लीटर का 1.5 AC है, स्प्लिट AC है। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें जो एरर आ रहा है E5 आ रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, E5 के जो एरर आ रहा है इसमें तो ब्लोअर जो है ऑन हो रहा है, आपने को जो है आउटपुट जो है PCB से आ रहा है आउटडोर तक। ठीक है फ्रेंड्स, अभी मैं आपको आउटडोर के बाद लिख के जाता हूँ। देख सकते हैं फ्रेंड्स, आउटडोर जो है हमने कवर खोल लिया है अभी। ठीक है फ्रेंड्स, और देख सकते हैं इसका जो है कंप्रेसर साइड है, कंप्रेसर इसका जो है ये जो है एल्युमिनियम कंडेंसर है फ्रेंड्स। ठीक है, और इसका जो है कैपेसिटर है ये जो है 36 mmD है। ठीक है फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप, ये जो है RC कैपेसिटर है, रनिंग कैपेसिटर है वो फ्रेंड्स। इसका जो प्रॉब्लम आ रहा है एकदम जो है आउटपुट जो बात था, फैन मोटर जो है ऑन हो रहा है, उसके बाद जो है एक कंप्रेसर में जो है हमिंग का जो नॉइज़ आ रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, आप सुन सकते हैं आप। देखिए फ्रेंड्स, अभी आपको साउंड सुनाई देगा आपको। देखिए फ्रेंड्स, अभी आपको आवाज़ सुनाई देगा। देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं आप, इसका जो है मोटर जो है ऑफ है। ठीक है फ्रेंड्स, अभी जो नॉइज़ आया वही नॉइज़ है। ठीक है फ्रेंड्स, इसका जो प्रॉब्लम है फ्रेंड्स, ये जो हमिंग नॉइज़ जो आ रहा है ये जो है कैपेसिटर का प्रॉब्लम है। ठीक है फ्रेंड्स, अभी हम लोग जो है दूसरा कैपेसिटर चेंज कर लिए। ये 35 mmD कैपेसिटर है रनिंग का। ठीक है फ्रेंड्स, अभी हम लोग जो है कैपेसिटर चेंज करेंगे अभी, फिर जो है टेस्ट करके देखेंगे। अभी तो ऑन हो जाता है अभी। ठीक है फ्रेंड्स, मैं जो है ऑलरेडी जो है मेरे को मालूम है कि ये क्या प्रॉब्लम है, आपको बताने के लिए जो है मैं ये वीडियो बनाया हूँ फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, प्लीज़ फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे हमारे वीडियोज़ को। इसी तरह हम जो है अच्छे नए वीडियोस बनाते रहेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अभी हम लोग जो है कैपेसिटर चेंज कर रहे हैं। अभी कैपेसिटर चेंज करके ऑन करेंगे फ्रेंड्स। अभी जो है ऑन हो जाता है। आपको जो आवाज़ सुनाई दे रहा है वो जो है बाजू पावरी के सी है फ्रेंड्स, उसका जो है आपको आवाज़ आ रहा है। देखिए फ्रेंड्स, अभी जो है अपना ऑटो भी चालू हो गया है, अभी कंप्रेसर भी जो है ऑन हो गया है अभी। ठीक है फ्रेंड्स, इसका जो है जो कलर जो है पूरा कुछ नहीं है, इसके जो है थोड़ा बैटरी का नॉइज़ आ रहा है। ठीक है फ्रेंड्स,
इसका जो है एम्पियर जो है चेक कर रहे हैं अपन। इसका जो है एम्पियर देख सकते हैं आप। ठीक है फ्रेंड्स, इसी तरह हमारे वीडियोस को लाइक करते रहिएगा। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब। ठीक है फ्रेंड्स, अभी जो है E5 जो है एरर भी हट गया है। ठीक है फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप T3 जो है डिस्प्ले में टेम्परेचर दिख रहा है अभी अपने को। ठीक है फ्रेंड्स, अभी जो है कूलिंग भी अपने को आ गया अच्छा, और जो है AC भी अच्छा चल रहा है अभी। ठीक है फ्रेंड्स, इसी तरह हमारे वीडियोस को लाइक करते रहिएगा। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब। ठीक है फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़।